ये है हमारा जंगल का ब्यूटी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉगिंग चैनल। तो आज हम टिस्टा रिवर पे जा रहे हैं, मैं और मेरा दोस्त। तो आज हम थोड़ा सा ब्लॉग करने के लिए जा रहे हैं नीचे। चलते हैं नीचे, देखते हैं क्या होगा। आपको भी दिखाएंगे हम इस वीडियो में। तो ये रास्ता हम जा रहे हैं नीचे, बहुत दूर है। व्यू देखिए आप लोग सब, बहुत अच्छा व्यू है हमारे टिस्टा रिवर के साथ रास्ते में। जिला भाई नहीं तो अब जा रहे हैं हम ये जंगल में कुछ सीन क्रिएट करेंगे। अब हम जा रहे हैं नीचे। इधर सिनेमैटिक सीन करने के लिए आए थे, कुछ दिखा नहीं, इसीलिए हम नीचे जा रहे हैं। फिर तो रिवर के साइड देखते हैं, वो दूसरी साइड जाएंगे, कैसा होगा उधर। देख सकते हैं यार पेड़ जंगल का कितना बड़ा है, कितना बड़ा है ये हमारा जंगल का ब्यूटी, ये हमारा जंगल का ब्यूटी। मैंने निकला ओ गड्ढ लेके, जब मोड़ आया दिल वही छोड़ आया।